ये देखिए फ्रेंड्स, सिद्धू मसाला जी थार, ये वो डेंट मार्क हैं जो उनको गोली लगी थी उस टाइम लगे थे। ये देखिए गाड़ी पे आज भी वही मार्क्स हैं और रजिस्ट्रेशन के बाद में ऐसी कंडीशन हुई है कि आप देख सकते हैं। ये देखिए, और अंदर में ऐसे देखते हैं और देखिए सामने भी आज भी वहाँ डेंट मार्क है। एक गाड़ी में सब जगह भी गोली में नुकसान है। ये देखिए, और कैसे कंडीशन हो गई गाड़ी। ये देखिए,